हेलो दोस्तों, मैं मिस्टर गिल म्यूजिक। आज हम लेके आए आपके लिए स्पीकर के बारे में जानकारी, जो कि स्पीकर हम दोबारा रिपेयरिंग करते हैं। जैसे कि ये मैंने दोबारा रिपेयरिंग किया है। यदि आप स्पीकर की रिपेयरिंग कैसे करते हैं ये वीडियो जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। हम इसको दोबारा रिपेयरिंग करते हैं तो इसकी आवाज़ जो अच्छी नहीं बन पाती, तो इसके लिए आपको क्या किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा और देखते हैं इस वीडियो के अंदर। हेलो दोस्तों, मैं मिस्टर गिली म्यूजिक। आज हम आपके पास लेके आए हैं स्पीकर के बारे में जानकारी कि जो स्पीकर हम दोबारा से रिपेयरिंग करते हैं और रिपेयरिंग करने के बाद जो इसकी आवाज़ है वो नहीं बन पाती, तो इसमें कंडीशन क्या होती है और जो हमारे मैकेनिक हैं जो इसको रिपेयरिंग करते हैं वो क्या इसमें कमी रखते हैं जो इसकी आवाज़ नहीं बन पाती। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसके अंदर जो लगी होती है इसे हम कौन बोलते हैं। नीचे स्पाइडर और कॉइल होती है, जैसे कि हम इसको स्पाइडर बोलते हैं और ये कॉइल होती है। तो फ़र्क देखते हैं। ये है 120 mm का और 150 वाट का स्पीकर की जो कॉइल है, ठीक है। और इसमें आवाज़ ना बनने का कारण क्या है। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये कॉइल, पहले हम ये डीजे कॉन में है और ये बूफर में। इसमें बेस अच्छी आती है और इसमें बेस थोड़ी कम आती है। और इसकी जो कमी रह जाती है, जो मैकेनिक कमी छोड़ते हैं, वो कमी छोड़ती हैं इसके अंदर। देखो, ये स्पाइडर भी मैन है और कॉन भी मैन है और कॉइल भी। तो सबसे ज़्यादा है जो कॉइल है। तो स्पीकर को हम हटा देते हैं और दिखाते हैं आपको कि फ़र्क कहाँ रहता है। तो हमारे पास ये पुराने स्पीकर की 3 कॉइल हैं और जो पुराने स्पीकर रिपेयरिंग किए थे उनकी वो ये 3 कॉइल हैं। तो इसमें फ़र्क दिखाता हूँ मैं। सबसे पहले आप इस कॉइल के देखिए, ठीक है ना। तो इस कॉइल ये एक नॉर्मल कॉइल है और बिल्कुल हल्की कॉइल बोली जाती है। इसकी जो ये टर्न है ये आप टर्न देख सकते हो। और उसके बाद जो कॉइल है वो ये थोड़ी अच्छी क्वालिटी में आ जाती है, ठीक है ना। और इसकी टर्न इससे 2-4 टर्न ज़्यादा ही है। देखो, मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हो, ठीक है ना। तो ये थोड़ी अच्छी है लेकिन ये नॉर्मल है और ये लो क्वालिटी की है। और सबसे जो अच्छी है कॉइल, ये कॉइल है, आप इस देख सकते हो। ये बिल्कुल अच्छे फॉर्म में ये डीजे स्पीकर में यूज़ होती है कॉइल, जो अच्छी कॉइल बोली जाती है। और आप इसमें डिफरेंस देख सकते हो। जो देखो, इसकी जो कॉइल का सर्कल बना है वायर का, वो कितना डिफरेंस है आप देख सकते हो। कम से कम 10-12 टर्न का फ़र्क है। और इसका जो स्पाइडर है, आप स्पाइडर भी देख सकते हो। ये पुराने स्पीकर के उतारे हुए हैं और इसका स्पाइडर देख सकते हो। इस स्पाइडर में भी डिफरेंस है। और सबसे जो मेन है आवाज़ ना बनने का, तो जो मैकेनिक है वो इसको रिपेयरिंग करते टाइम इसकी जो कॉइल की क्वालिटी है वो लो क्वालिटी वाली कॉइल लगा देते हैं, जिस कारण से ये जो कॉइल है वो अच्छी आवाज़ नहीं निकालती। आप देख सकते हो दोनों कॉइल हैं जो 120 mm की और 150 वाट स्पीकर में लगती है, आप देख सकते हो, ठीक है ना। ये देखिए, ठीक है ना ये। और इसका जो टर्न है वो बिल्कुल। तो ये सबसे ज़्यादा दिक्कत रहती है आवाज़ ना निकलने में, अच्छी आवाज़ ना आने में, तो कॉइल। तो इसका जो स्पेयर पार्ट है, मतलब जो भी इसका सामान है, वो अच्छी क्वालिटी का ले, तभी जाकर आपका स्पीकर अच्छी आवाज़ें निकालेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और हो सके तो वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।